अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मैं कैसे सर्दी जुकाम में बच्चों का ख्याल रखती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि सर्दी जुकाम में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। इस बात को लेकर हम लोग सोचते हैं कि सर्दी जुकाम में ऐसा खाना दें कि हमारे बच्चों को न्यूट्रिशन भी पहुँचे और कोई नुकसान भी ना पहुँचे। तो जब मॉर्निंग में बच्चे उठे तो सबसे पहले मैंने उसमें उनको वार्म वाटर में हनी मिलाकर दिया, जिससे उनका गला साफ़ हो जाता है। इसके बाद मैंने नॉर्मल ब्रेकफास्ट दिया, जो कि फ़ाहद ने खाया ही नहीं। तो मैं ऑर्गेनिक एग दे रही हूँ, जिसमें प्रोटीन और विटामिन डी होता है, जिससे इम्यूनिटी बूस्ट होती है। और ये देखिए, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है खाने वाला, वही नहीं खा रही हैं, क्योंकि योग तो सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही यूज़फुल होती है। लो, फ़ाहद को खाना ही नहीं है। फ़ाहद का तो सर्दी जुकाम में बस यही चलता है कि वो कुछ खाते ही नहीं हैं। सर्दी जुकाम में गुनगुना पानी ही पीना चाहिए, जिससे जुकाम जमने नहीं पाता है और जल्दी भी ठीक होता है। इसीलिए जब वो पानी मांगते हैं तो मैं उनको गुनगुना पानी ही देती हूँ। मैं इवनिंग स्नैक्स में पाइनएप्पल दे रही हूँ। इसमें विटामिन सी होता है, जिससे इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और म्यूकस भी नहीं जमने पाता है। पाइनएप्पल के अलावा हम पपाया और डेट्स दे सकते हैं, और कोई फ्रूट्स नहीं दे सकते, वरना खांसी आने लगेगी। और जो भी ठंडी चीज़ बच्चे मांगे तो बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। हो सके तो उनके सामने कुछ खाएं ना। थोड़ी देर बाद मैं काजू बादाम दे रही हूँ, क्योंकि बादाम बहुत गर्म होता है, वो सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही यूज़फुल होता है। बहुत छोटे बच्चों को बादाम घिस कर देना चाहिए, जिससे उनको ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम से बचते हैं। और ये देखिए, मैं ये खेल रहे थे बर्तनों से, और मैंने इनको खेलने के बीच में ड्राई फ्रूट्स दे दिए, जो कि वो खेलने लगे हैं, उनसे खा नहीं रहे। खेलते खेलते शायद एक आध खा लें। चलो, खाया तो। मैं डिनर में इन लोगों के लिए चिकन सूप बना रही हूँ, क्योंकि जो सर्दी जुकाम में सूप पीने से जुकाम जल्दी ठीक होता है। सूप बनाने के लिए मैंने चिकन की छोटी छोटी पीसेस कर ली हैं, और एक पॉट में पानी डालकर रख दिया है। उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है और थोड़ा सा नमक डाला है, और कटी हुई 2-3 अदरक डाल दी है। 2 टीस्पून कॉर्नफ्लोर में मैंने पानी मिलाकर रख लिया है, और एक एग लिया है। अब जब चिकन में बॉयल आने लगी है तो मैंने उसमें 1/4 टीस्पून काली मिर्च डाल दिया है, और अगर बड़ों के लिए बनाएं तो 1 टीस्पून डालें। अब मैं उसमें कॉर्नफ्लोर का मिक्स ऐड करने जा रही हूँ। मिक्स ऐड करने के बाद खूब अच्छे से चला लेना है, तब फिर ये सूप गाढ़ा हो जाएगा। अब सूप में मैं एग ऐड कर रही हूँ। तो अब ये चिकन सूप रेडी हो गया है। और अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप वेजिटेबल के भी सूप बना सकते हैं। उसमें सारी वेजिटेबल्स को महीन महीन काट लेना है, और ऐसे ही इसी तरह से पानी में रख देना है, और ऑयल और नमक डाल देना है। उसके बाद काली मिर्च डालकर उसमें लहसुन, ज़ीरे और हींग का छौंका लगा देना है। डिनर के बाद सोने से पहले मैं हल्दी वाला दूध दे रही हूँ, जो कि बहुत ही जुकाम के लिए यूज़फुल है। इसके बारे में मैं पहले भी वीडियो में बता चुकी हूँ। अनाया को थोड़ी सी खांसी हो रही है, तो मैं उसे गुड़ दे रही हूँ। रात में सोने से पहले गुड़ खाने से रात भर खांसी नहीं आती है, और बहुत जल्दी ठीक भी हो जाती है। सो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।